लाखों बरस पुरानी बात है। चांद सूरज की सरजमीन से भी आगे एक मुल्क आबाद था, जहां परियां जिन्नात और देव आबाद थे। इस मुल्क का बादशाह दौलत खान था। दौलत खान की दौलत और खजानों को गिनना नामुमकिन था। इसके पास बेशुमार खजाने थे। दौलत खान अपने खजानों और बेइंतहा दौलत की वजह से बहुत मगरूर था। परियों के मुल्क के साथ खूबसूरत जंगल में एक बहुत ही खूबसूरत परी रहती थी। उसका नाम किस्मत की परी था। किस्मत की परी अपनी खूबसूरती की वजह से हर जगह मशहूर थी। वो जानती थी कि जादू नगरी का बादशाह दौलत खान अपने खजाने और दौलत की वजह से बहुत मशहूर है। दौलत खान अपनी दौलत पर और किस्मत की परी अपनी खुशकिस्मती पर नाज करती थी। दोनों में बस एक ही झगड़ा था कि कौन बरतर है। दौलत खान किस्मत की परी से शादी करना चाहता था, मगर किस्मत की परी कहती है, मैं किस्मत हूं। दौलत की मेरे सामने कोई औकात नहीं जिस पर मैं मेहरबान हो जाऊं। उसे दौलत की जरूरत नहीं। अगर दौलत खान मुझसे शादी करना चाहता है तो वो खुद को मुझसे बरतर साबित करे। नहीं, मैं बरतर हूं, क्योंकि मैं दौलत हूं। अगर दौलत नहीं तो कुछ भी नहीं। दौलत के बगैर किस्मत बेकार है। मैं ही बरतर हूं। किस्मत की परी और दौलत खान का झगड़ा आसमान की सबसे छोटी परी ने सुना। उसने आसमान के काले देव को बताया। काले देव ने यह खबर चांद सितारों को दी। सब ने मिलकर फैसला किया, किस्मत की परी और दौलत खान को इंसानों की दुनिया में भेजा जाए। फिर वो किसी इंसान को दौलत देकर आजमाए कि किस्मत के बगैर कैसे दौलत इंसान की तकदीर बदलती है। किस्मत की परी और दौलत खान दुनिया में आते हैं और एक दरिया के किनारे उतरते हैं। वहां एक मछेरा मछलियां पकड़ रहा था। मछेरा बहुत गरीब था। वो अपनी गुर्बत पर आंसू बहा रहा था जब दौलत खान उसके जाल में जादू से सोने का एक बहुत बड़ा संदूक रख देता है। इतना बड़ा खजाना, मेरी बीवी और बच्चे खुश हो जाएंगे। इतनी दौलत में अमीर हो गया। मेरी किस्मत बदल गई। मैंने कहा था कि दौलत किस्मत से बरतर है। देख लो, ये साबित हो गया। हाँ, इतनी जल्दी नहीं। जब तक किस्मत मेहरबान ना हो, दौलत कुछ नहीं कर सकती। कुछ देर बाद मछेरे ने अपना सोना इकट्ठा करके एक टोकरी में डाला। वो दरिया उबूर कर रहा था कि अचानक तेज लहरों से इसका सारा सोना बह गया। मेरा खजाना डूब रहा है। ये मेरी किस्मत में था ही नहीं। किस्मत सुन लिया। किस्मत ही दौलत से बेहतर है। मैं इतनी जल्द हार नहीं मानूंगा। दौलत है तो सब कुछ है। दौलत के बगैर किस्मत बेकार है। मछेरा अब अफसुर्दा होकर जंगल की तरफ जा रहा था। जब इसे सोने से भरा एक मटका नजर आया, मछेरा सोना देखकर बहुत खुश हुआ। वो सोने से भरा मटका लेकर घर चल दिया। घर पहुंचकर देखा तो उसे कोई नजर नहीं आया। इसकी बीवी और बच्चे घर पर नहीं थे। उसने वो मटका अपने घर में पुराने मिटकों के साथ रख दिया और कुछ सके लेकर बाजार से खाना लाने चला गया। दौलत खान और किस्मत की परी ये सब देख रहे थे। दौलत खान ने ही वो मटका जंगल में रखा था। मछेरे के घर से जाने के बाद जब उसकी बीवी घर आई तो घर से बाहर कोई पुराने मटके खरीद रहा था। मछेरे की बीवी ने वो मटका बेच दिया। क्या बात है, बहुत खुश हो और क्या तलाश कर रहे हो? मैं अपना मुटका तलाश कर रहा हूं। क्या तुमने देखा? उसमें मेरा सोना था। कौन सा मुटका? यहाँ तो कुछ नहीं है। हाँ, एक खराब मुटका था जो मैंने बेच दिया। यहाँ तो कोई मुटका नहीं है। हाय, मेरी किस्मत, फिर से सब चला गया। तुम मान क्यों नहीं जाते? किस्मत दौलत से बरतर है। ये आखिरी बार है। अगर अब भी ये मछेरा अमीर ना हुआ तो
میں دیکھوں گا تم کیسے اس کی مدد کرو گی۔ اب دولت خان نے سونے کے سکوں سے بھری ایک ٹوکری ساحل سمندر پر رکھ دی۔ مچھیرا اس دن ساحل سمندر کی طرف جا رہا تھا تاکہ وہ سمندر سے مچھلیاں پکڑ سکے۔ جب اس نے وہ ٹوکری دیکھی تو بہت خوش ہوا۔ اس نے سارے سونے کے سکے ایک کپڑے میں باندھ کر اپنی ٹوپی میں رکھ لیے اور بازار سے گھر میں پکانے کے لیے گوشت خریدا۔ اتنے میں ایک عقاب اس پر جھپٹا اور اس سے گوشت اور اس کی ٹوپی لے اڑا۔ عقاب کی چونچ سے ایک سونے کا سکہ گر جاتا ہے۔ مچھیرا وہ سکہ اٹھا لیتا ہے۔ مچھیرا بہت مایوس تھا۔ ہائے میری قسمت، پھر سے سب چلا گیا۔ دولت خان، تم نے اپنی دولت دے کر دیکھ لی، اب دیکھو کیسے قسمت کا ایک سکہ قسمت بدلتا ہے۔ میں دیکھوں گا تم اس بے وقوف مچھیرے کی کیا مدد کرو گی۔ مچھیرا بہت مایوس ہو چکا تھا۔ وہ سمندر سے واپس آ گیا۔ اس نے اس سونے کے سکے سے بازار سے مچھلی خریدی۔ مچھیرے نے مچھلی اپنی بیوی کو دی۔ بیوی نے جب مچھلی کو کاٹا تو اس میں سے ایک چھوٹا سا نایاب ہیرا نکلا۔ مچھیرا وہ ہیرا لے کر بازار آیا۔ وہ ہیرا بہت قیمتی تھا۔ مچھیرے کو اس کی بہت اچھی قیمت ملی۔ اب مچھیرے کی غریبی دور ہو گئی۔ اس نے اس پیسے سے جو ہیرے کے بدلے ملے اپنا کاروبار شروع کیا اور بہت امیر ہو گیا۔ آخر کار قسمت نے دولت بھی دے دی، تو بتاؤ قسمت دولت سے برتر ہے؟ بے شک ہے۔ تقدیر کے ساتھ تدبیر ہے۔ ہاں میں مان چکا ہوں، اب میں ہمیشہ تمہارے سامنے سر کو جھکا کر رکھوں گا۔ دولت اب قسمت کی غلام ہے۔ پھر قسمت اور دولت کی شادی ہو گئی، اس لیے قسمت اور دولت ساتھ ساتھ ہیں۔ ہاں، مگر قسمت دولت سے برتر ہے۔